क्या आपको लगता है कि आपके अंदर बहुत सारा गुस्सा दबा हुआ है लेकिन आप उसे एक्सप्रेस ही नहीं कर पाते हैं? या फिर एक ऐसी सिचुएशन में आप फंसे हुए हैं जहाँ ना तो आप कुछ बदल पा रहे हैं और ना ही आप उस सिचुएशन को छोड़ पा रहे हैं? जब हम अपनी बात दिल में ही दबा कर रखते हैं तो हमारी बॉडी वो कहना शुरू कर देती है जो हम कभी बोल ही नहीं पाए। आपने नोट किया होगा कि गुस्से में हम अपने दांत पीसते हैं और हमारी जॉ भी टाइट हो जाती है। Your jaw carries the weight of all the anger you have never expressed, all the words you have held back, and all the times you wanted to fight back but stayed silent. I'm not saying कि यही एक cause है teeth grinding या jaw clenching का, but your emotional traumas add on to your physical ailments. आप सबसे पहले डेंटिस्ट या डॉक्टर से मिलकर मेडिकल रीजंस को रूल आउट कर सकते हो और करने भी चाहिए आपको। लेकिन अगर सब रिपोर्ट्स नॉर्मल आए और कोई फिजिकल कॉज नहीं रूल आउट हुआ या नहीं मिला आपको, देन प्लीज एक बार अपनी इमोशनल हेल्थ पर भी फोकस करें। ट्रॉमा एक्सपर्ट डॉक्टर बेसल वेंडर कॉक ने अपनी बुक द बॉडी कीप्स द स्कोर में उन्होंने बोला कि बॉडी उन इमोशंस को भी याद रखती है जिन्हें हम दबा देते हैं, और जो इमोशंस हम दबा देते हैं वो बॉडी के थ्रू एक्सप्रेस होने लगते हैं। जब आप अपना गुस्सा पी जाते हैं, जब आपको जवाब देना है लेकिन आप चुप रह गए हो, या जब आप हेल्पलेस और ट्रैप्ड फील करते हो ना, उस समय आपकी जॉ उस टेंशन को होल्ड कर लेती है। तो ऐसे में यू कैन डू 2 थिंग्स। आस्क योरसेल्फ, ऐसी कौन सी बात है या किस इंसान के लिए इतना गुस्सा मेरे अंदर दबा हुआ है जो मैं आज तक खुलकर कह नहीं पाई हूं। Write it down. Sit with yourself and try to understand your emotions. And second important thing is you can take deep breaths and exhale through your mouth, and while exhaling make ha sound. आप इसको दिन में 3 बार भी कर सकते हैं और एक बारी में कम से कम आप 5 डीप ब्रेथ्स लें और हा साउंड से बाहर निकालें, एक्सेल करें। तो आप देखेंगे कि आपकी जॉ की जो टाइटनेस है या जो आपका यहाँ पर अनहील्ड इमोशन पड़ा हुआ है, जो आप दांत पीस के अपने दांतों को खराब कर रहे हैं, अपने यहाँ पर इन्फ्लामेशन कर रहे हैं, ये सब बेटर होना स्टार्ट हो जाएगा। एक बात यहाँ पर बहुत अच्छे से समझने वाली है कि कोई भी इंसान जब हमको परेशान करता है उसकी वजह से हमको एंगर आता है, या कोई ऐसी सिचुएशन है जो हम पूरी नहीं कर पा रहे हैं या हम अपने आप को कम समझते हैं, तब हमको गुस्सा आता है, एंड वी आर लाइक होल्डिंग इट बैक इन आवर बॉडी। किसी भी इंसान के लिए अपने आप को नुकसान देना सबसे बड़ी बेवकूफ़ी है। यू आर नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर एवरीबडी. So don't try to be peacekeeper for every situation, for everybody. Look after yourself, look after your health, and start loving and respecting yourself more.